मोदी सरकार पर हमला बोलने की कोशिश, क्योंकि दरअसल ये तस्वीर 2019 की तैयारी के लिहाज से बेहद अहम है। विपक्ष की चंद्रबाबू नायडू बीच में बैठ रहे हैं, उनके बाईं तरफ ममता बनर्जी केरला के सीएम चंद्रबाबू नायडू के दाहिनी तरफ है, और इस तरह से चारों ही मुख्यमंत्री इस वक्त बैठ चुके हैं और अब प्रेस कॉन्फ्रेंस शुरू की जा रही है विपक्ष की ओर से केजरीवाल की आवाज को मजबूती देने के लिए। सुनते हैं चंद्रबाबू नायडू को। Today we came here to express our support to Honorable. It is a democratically elected government. Even Lieutenant Governor and Central Government has to allow his government to function in the interest of the public. And at the same time, today, Madam Mamataji requested Lieutenant Governor to see Kejriwalji. No response from Lieutenant Governor. Again in the evening, all four Chief Ministers has addressed to the Lieutenant Governor around 8:45. We want to see him. Unfortunately, there is a message. He is out of form. Hope he has gone out. Ultimately, our demand is very clear. They have to sort out the issue immediately. And also, they must allow this elected government to function smoothly. That is our demand. It is very unfortunate. Politics always, there will be politics. But both the center and state has to work together. Then only we can do some service for the people. Or otherwise, central government or lieutenant governor or governor should create problems for the government. Then it will be very difficult. It is not according to cooperative federalism, under the spirit of democracy. That is our demand. Immediately they have to sort out problems. And also this government has to function for the public sake. That's why we came here. We are expressing our solidarity. Tomorrow also we are having this dialogue. Even all opposition governments has to function democratically. We are all democratically elected governments. Let all chief ministers speak. What I am saying is very wise. He can take a decision what to do. He is protesting an issue. What we are requesting Lieutenant Governor and also Government of India to solve the problem. That is our request. That is our demand. As the issue is set by our honorable Andhra Chief Minister, our Didi and our Kerala counterpart Chief Ministers, we came here to show our support to Delhi Chief Minister. To save the democracy system in this country, whatever Chandrababu Naidu ji told about the role of the lieutenant governors and governors and the central government, we demand the Prime Minister to interfere in this issue and take necessary steps to solve this problem. All of us know that Delhi is the country's capital city. The state government, what the situation arises here,
with some problem. Central government must take immediate steps to resolve this problem. For that reason, we came here, have totally banned Delhi Chief Minister. We demand Honorable Prime Minister to interfere and solve this problem. We all are here to express our sincere solidarity to Delhi Chief Minister. The issue we know, because of the attitude of the central government, this happened. Ours is a democratic country and a federal system we are following. But our central government is distracting our federal system. That is the main threat to the country, not to the Delhi government only, but to the whole country. At this juncture, this protest action of Delhi Chief Minister, all nation are with him. All democratic thinking people are with Delhi Chief Minister. Now we express our solidarity at this time juncture. देखिए, मैं चंद्रबाबू नायडू जी आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर, कुमार स्वामी जी कर्नाटक का चीफ मिनिस्टर, विजयन जी हमारा केरला का चीफ मिनिस्टर, हमने सब एक साथ में मिलके अरविंद जी का घर पे आई हुई है इसी के लिए कि हम लोगों को सॉलिडरिटी एक्सप्रेस करने के लिए। पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स का अंदर में रहता है, पॉलिटिक्स को भी किसी को पसंद होता है, किसी को पसंद नहीं होता है। डेमोक्रेसी में कोई कोई पॉलिटिकल पार्टी इधर उधर की क्षमता में आते हैं। हर स्टेट में रूलिंग पार्टी का ही क्षमता रहेगा, इसका कोई जरूरत नहीं है। अपोजिशन पार्टी जो है इसको भी एक मर्यादा भी होता है। और आज दिल्ली अगर कैपिटल हो, दिल्ली में 2 करोड़ का करीब जनता है, उसका पूरा काम 4 महीने से बंद होकर पड़ा है, इससे दुखद बात और कोई नहीं हो सकता, और कुछ नहीं हो सकता है। अगर चीफ मिनिस्टर कोई टाइम मांगे माननीय लेफ्टिनेंट गवर्नर से, आज 6 मिनट का टाइम भी वक्त भी नहीं निकाला थोड़ा भेंट करने के लिए, तो क्या होगा? किसका दरवाजा खटखटाएगा? उसका टॉप लीडर कौन है? चीफ मिनिस्टर का पास गवर्नर होता है, लेफ्टिनेंट गवर्नर होता है, तो 6 मिनट का 6 सेकंड का टाइम भी नहीं मिला। ये तो आपस में बैठ के सॉल्व कर देना चाहिए, इतना दिन क्यों लगा? आज 6 दिन से देखिए स्टेलमेट जैसा हो गया है। हम लोग तो चाहते हैं इसको एंड हो, इसको खत्म हो। आज दिल्ली में फिर पावर क्राइसिस अगर हो तो किसका गलती होगा? आज दिल्ली में पॉल्यूशन इतना ज्यादा हो तो इसमें अगर मीटिंग करे और मीटिंग ठीक से सफल ना हो तो एक्चुअल पब्लिक का ही सबसे ज्यादा गड़बड़ होता है, पब्लिक सबसे बड़ा फेस करता है। तो इसी के लिए हम लोग चाहते हैं, एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस हो गया है डेमोक्रेसी में। कोई पॉलिटिकल पार्टी का ईंधन पे ऐसा पॉलिटिकल क्राइसिस नहीं होना चाहिए, जो पॉलिटिकल क्राइसिस के लिए कोई देश का सरकार को भुगना पड़े और जनता को भुगना पड़े। इससे तो इंतजार करना ठीक है, जब इलेक्शन होगा दिल्ली का लोग अगर पसंद करेगा तो दिल्ली गवर्नमेंट आपका गवर्नमेंट आएगा, अगर नहीं पसंद करेगा तो जाएगा, जनता को ऊपर छोड़ दो ना। लेकिन एक इलेक्टेड गवर्नमेंट का साथ भी, अगर उसका भी कोई गलती है तो उसको गलती के खिलाफ में आप लोग बोलो ये तुम्हारा गलती है, ठीक है इसमें आपस में इसको ठीक कर लो।
लेकिन ये ठीक नहीं है कि चार महीने से ये मैटर सॉल्व ही नहीं हो रहा है और एक दिल्ली का कैपिटल में अगर ये अवस्था हो जाए तो देश भर क्या होगा। ये तो कभी किसी का साथ हो सकता है। आप छह दिन से चीफ मिनिस्टर बैठा है धरना देकर लेफ्टिनेंट गवर्नर का घर में, अगर इसमें अगर किसी को ना नजर आए तो हर राज्य में एक चीज हो सकता है, तो देश का भविष्य क्या होगा, लोकतंत्र का भविष्य क्या होगा, इलेक्टेड गवर्नमेंट का भविष्य क्या होगा, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का भविष्य क्या होगा। कॉन्स्टिट्यूशन को ऐसे हम पॉलिटिकल पार्टी का ओर से फेंक देने नहीं सकता है। कॉन्स्टिट्यूशन बाबा साहेब अम्बेडकर ने बनाया बहुत चिंता करके, बहुत सोच के बनाया था। अभी वी आर रियली सॉरी टू सी द सिचुएशन। हम लोगों ने देखिए, हम लोग दिल्ली आए कल मीटिंग के लिए, अगर हम नहीं आते उसका घर में सॉलिडरिटी नहीं दिखाने के लिए तो हमको अच्छा नहीं लगते। जैसे अटल जी हमारा इतना सीनियर लीडर है, उन्होंने हॉस्पिटल में है, हमने देख भी नहीं किया कि हमने एक साथ में काम किया। भाई कोई कोई चीज लोकतंत्र में होता है जो राजनीति से भी ज्यादा हटकर जाके करना पड़ता है। हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लेफ्टिनेंट गवर्नर को लेटर लिखा कि हम लोगों को टाइम दे दीजिए, हम लोगों को परमिशन दे दीजिए, वी वांट टू एक्सप्रेस आवर सॉलिडरिटी, वी वांट टू मीट अरविंद जी। गवर्नर का हाउस है, गवर्नर का परमिशन लेना है, ठीक है, हम वो भी माना। तो आपने परमिशन, आपने मना कर दिया, रिटिन रिप्लाई, हम रिटिन लेटर भेजा, आप रिटिन नहीं रिप्लाई दिया, लेकिन बार वाली बोल दिया कि नहीं आना चाहिए। दूसरी बात है, चंद्रबाबू नायडू जी, विजयन जी, कुमारस्वामी जी, मैंने एक लेटर लिख के रिक्वेस्ट किया है, अगर उसको साथ मीट करना मना है, वो हम बताया नहीं, लेकिन पहले उत्तर ये आया इसी के लिए कि आपको साथ हम मिलने चाहते हैं, आपका साथ हम बातचीत करने चाहता है, जैसे बातचीत इसको सॉर्ट आउट हो जाए। तो आपने घर से रिप्लाई आया क्या, भरवाली बोला कि इज आउट ऑफ द होम, तो हम कहा जाए। हम लोग देखिए कितना टाइम इंतजार किया, शाम से 3-4 घंटा हम लोग भी इंतजार किया है। हम लोग भी सुबह में ईद करके, आज ईद का दिन है, फेस्टिवल करके उसका बाद हम वापस आया, अभी तक हम ऐसा ही कर रहा है, ये भी समझना चाहिए। हम लोग को भी टाइम का कीमती होता है, तब भी अगर हमारा कोई, आज खाली दिल्ली का बारे में नहीं, कोई जगह पे कोई चीफ मिनिस्टर का कोई दिक्कत होगा, अगर दिक्कत सच है, अगर जेनुइन है, अगर कॉन्स्टिट्यूशन का प्रॉब्लम है, तो हम जरूर रहेंगे, क्यों नहीं, हम पॉलिटिक्स का ऊपर में उठ के भी हम रह सकते हैं, ये हमारा सॉलिडरिटी है। हम नहीं चाहते हैं कि इशू पे झगड़ा हो, हम चाहते हैं इशू सॉल्व हो जाए, और दिल्ली को जनता ने जो मैंडेट किया है उसको रेस्पेक्ट करना चाहिए। सामने लोकसभा का चुनाव है, आपको पसंद नहीं है तो आप जाओ वोट में जाओ, जाके लोगों को समझाओ क्या है, ये तो आपका भी हित है, उसका भी हित है, सबका हित है, लेकिन जबरदस्ती करके जो भी मर्जी हम कर ले, हमारे पास क्षमता है, ये नहीं होना चाहिए। इट इज नॉट फेयर एंड फ्री ऑल्सो। हमने कल पीएम का साथ मीट करेंगे, नीति आयोग का मीटिंग है, हम लोगों ने चीफ मिनिस्टर लोग आए हुए हैं, हम लोग चाय का टाइम में हम लोग मिलकर कहेंगे कि आप इसको सॉल्व कर दीजिए। अगर लेफ्टिनेंट गवर्नर बात नहीं सुनते हैं तो यू आर द प्राइम मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री एंड दिल्ली इज द कैपिटल। अगर दिल्ली का एक छोटा सा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो देश का कैसे प्रॉब्लम सॉल्व होगा। अगर दिल्ली में ही आप लोग सब दिल्ली में रहते हैं और दिल्ली का अगर ये हाल है तो देश का क्या क्या मैसेज जा रहा है बाहर में, गलत मैसेज जा रहा है। इसके लिए हम लोग तो देखिए, हम लोग तो 6 दिन तक हम इंतजार किया है, हमें नहीं कि आज ही आया, हम 3 दिन पहले भी अरविंद जी को हम मैसेज भेजा था जो क्या है आप लोग को सब ठीक हुआ कि। हम लोग तो देखिए आज का दिन में तो हर आदमी का साथ हर आदमी का कनेक्ट रहते हैं, आज चीफ मिनिस्टर का सॉलिडरिटी हमारे साथ, हर चीफ मिनिस्टर का अच्छा रिलेशन है। अगर बीजेपी का कोई स्टेट चीफ मिनिस्टर हमको फोन करके कहता है ममता जी ये थोड़ा देखो, हम क्या नहीं करेंगे, हमको भी किसी को कहना है तो क्या बोलेगा कि नहीं आप हमारा अपोजिशन बीजेपी पार्टी नहीं है इसी के लिए आप नहीं सुनेंगे। ये तो गवर्नमेंट दूसरा है, गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट रिलेशन तो होना चाहिए, सेंट्रल का साथ स्टेट का एक रिलेशन होता है। आप कोऑपरेटिव फेडरलिज्म में चाहे रूलिंग पार्टी का हो चाहे अपोजिशन पार्टी का हो,
काम करने का तरफ जिस्सा होता है, दिस इज आवर वर्क कल्चर, इट नेवर हैपेंड अर्लियर, कभी नहीं हुआ। इसी के लिए दुख का साथ कहने पड़ते हैं कि हम लोगों ने दिल्ली आए हुए हैं, हम कल जरूर पीएम को कहेंगे कि आपके पास मिलती है, यू आर द प्राइम मिनिस्टर ऑफ दिस कंट्री, प्लीज सॉल्व दिस प्रॉब्लम। हाँ बोलो दीदी, दो सवाल ये है कि इस मौजूदा हालात के लिए किसको जिम्मेदार मानती है, और दूसरा क्या अभी भी आप लोग एंटी हाउस जाएंगे, ट्राई करेंगे मुख्यमंत्री से मिलने की? दोनों सवाल क्या है? देखिए, एक तो लेफ्टिनेंट गवर्नर को हम कॉन्स्टिट्यूशन का मुताबिक, हम कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट को मानते हैं, हमने लिख के अपील किया है कि आपको साथ मिलने दो, अरविंद जी का साथ मिलने दो, तो ना दिया अरविंद का साथ मिलने, ना दिया उनका साथ मिलने, तो हम क्या कर सकते हैं? हम लोकतंत्र में जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन का मुताबिक ही काम कर सकता है, वी ट्राइड आवर बेस्ट, दिस इज नॉट डेमोक्रेसी। डेमोक्रेसी में हम एक चीफ मिनिस्टर का साथ मिलने नहीं सकता है, डेमोक्रेसी में। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को आप सुन रही थी सीधे तौर पर, यह कहते हुए कल नीति आयोग की बैठक होनी है और उसमें हम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलकर ये बात जरूर रखेंगे कि एलजी और मुख्यमंत्री के बीच जो झगड़ा दिल्ली में चल रहा है उसको जल्द से जल्द खत्म किया जाए। ये है एबीपी न्यूज, आपको रखे आगे।